वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर न्यू व्लॉग। आज हम इमरान की सीटें ठीक कराने जा रहे हैं। ये पीछे सीटें खराब हुई हुई हैं और साथ में हमने आज गाड़ी वाश करानी है और साथ में इसकी पार्किंग बल्ब चेंज कराने, एलईडी लगवाने ब्लू कलर में। तो इंशाल्लाह ताला फिर आपसे मिलते बाद में।
गाड़ी का सीट कवर इन्होंने भी खोला है, ये इसका पूरा फ्रेम वगैरह ठीक होएगा, ये फिट होएगा। ये हमारी गाड़ी खड़ी हुई है, फिर आपको इंशाल्लाह जब फिट होती है फिर आपको दिखाते हैं। सो फ्रेंड्स, फाइनली हमारी गाड़ी की सीट फिट हो गई है। तो आज का व्लॉग हम यहीं एंड करते हैं। तो इंशाल्लाह आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब लाजमी कर दें।